ब्रेस्ट फीडिंग बच्चे जल्दी बीमार नहीं पड़ते, बट 1 साल के बाद क्योंकि मैंने ब्रेस्ट फीडिंग छुड़ा दिया था तो मेरी आयशा को फर्स्ट टाइम वायरल हुआ था, जिसकी वजह से उसे नेबुलाइजर मुझे लगवाना पड़ा। और वो नेबुलाइजर लगाने का इतना हेडेक था, मेरी बच्ची बिल्कुल पसंद नहीं करती थी, कंटिन्यूसली रोती थी। तब मैंने डिसाइड किया इसके बाद मैं उसे कभी नेबुलाइजर नहीं दूंगी, एंड टच वुड तब से लेकर आज तक मुझे नहीं देना पड़ा है। मेरी बेटी सेकंड टाइम बीमार पड़ी तब मैंने उसको ये काढ़ा देना चालू किया। ये काढ़ा जो है आपको 2-2 चम्मच 2-2 3-3 घंटे के गैप में देना है। ये काढ़ा इतना अच्छा है, आपको दवाइयां भी नहीं खिलानी पड़ेगी 2 दिन के बाद, इतनी जल्दी आपका बच्चा ठीक हो जाएगा और आगे भी बहुत कम बीमार पड़ेगा, क्योंकि इससे बच्चे की इम्यूनिटी डेवलप होती है। दिस इज माई पर्सनल एक्सपीरियंस, सो आई थॉट ऑफ शेयरिंग विद यू, शेयर विद अ न्यू मॉम।